हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल क्रिएटिव क्राफ्ट में। गाइस, आज की वीडियो हमारी अमेजिंग फैक्ट्स पे दूसरी वीडियो है। अगर आपने पहली वाली नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिए। गाइस, ये वीडियो भी पहली वाली की तरह काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इसको भी पूरा देखिए। और आप इसमें ऐसे फैक्ट जानोगे जो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे। जैसे कि अगर आप अपनी छींक को रोकने की कोशिश करते हो तो इसमें आपकी जान भी जा सकती है। और पोलर बियर सिर्फ लेफ्ट हैंडेड ही होते हैं, और भी बहुत कुछ। तो देखते रहिए इस वीडियो को पूरा। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। अबाउट वाटर। गाइस, क्या आपको पता है कि जो गर्म पानी होता है वो ठंडे पानी के कंपैरिजन में जल्दी फ्रीज होता है। काफ़ी अमेजिंग फैक्ट है ना। काफ़ी रिसर्चर्स भी इस पर बहुत कन्फ्यूज़ है। आंट्स रेस्ट टाइम। और गाइस, जो चींटियाँ होती हैं वो सिर्फ 12 घंटे में 8 मिनट ही सोते हैं और बाकी समय अपना काम करती रहती हैं। और हम हैं कि पूरी रात को भी सो जाएं तो भी सुबह उठते टाइम यही कहेंगे कि 2 मिनट और सोने दो। हमें कुछ सीखना चाहिए इन चींटियों से। शॉर्टेस्ट सेंटेंस इन इंग्लिश। गाइस, इंग्लिश का सबसे छोटा सेंटेंस आई एम है। इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी ऑफ मून। आपको पता ही होगा कि मून की ग्रेविटी के कारण समुद्र में लहरें आती हैं और भी बहुत कुछ। पर क्या आपको पता है कि मून की ग्रेविटी हमारे शरीर पर भी प्रभाव डालती है। गाइस, अगर आपके सर पर चांद हो तो आपका वेट थोड़ा कम हो जाएगा चांद की ग्रेविटी के कारण। इसलिए आज से वेट कम करने के लिए डाइटिंग मत कीजिए, चांद को सर पे आने का इंतज़ार कीजिए। नेम ऑफ कॉन्टिनेंट्स। और गाइस, क्या आपको पता है कि सभी कॉन्टिनेंट्स का नेम ए से ही शुरू होता है और ए पे ही ख़त्म होता है। हमें इफेक्ट ऑफ स्नीजिंग। पता है कि हम जब सीखते हैं तो हमारा हार्ट कुछ मिली सेकेंड्स के लिए बंद हो जाता है। और अगर आप काफ़ी मुश्किल से छींकते हैं तो आपकी रिब तक भी टूट सकती है। यदि आप अपने छींकने को रोकने की कोशिश करते हैं तो इसमें आपकी सर और गर्दन की ब्लड सेल्स टूट सकती है और आपकी जान भी जा सकती है। ऑल पोलर बियर आर लेफ्ट हैंडेड। और गाइज, अब आते हैं एक मिथ पर, जो कि है कि पोलर बियर हमेशा लेफ्ट हैंडेड होते हैं। तो गाइज, ऐसा कुछ भी नहीं है। रिसर्चर्स ने अपनी रिसर्च के से प्रूव कर दिया है कि वो भी दोनों हाथों से ही काम करते हैं, उनमें कुछ खास नहीं है। पर आज भी काफ़ी वेबसाइट्स इसको एक फैक्ट की तरह शो करती हैं, तो आप ऐसे किसी भी मिथ पर भरोसा ना करें। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा खाने का सामान है जो कभी भी ख़राब नहीं होता। कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपको इसका आंसर जानना है तो हम तो अगली वीडियो में बताएंगे। और गाइज, आपके लिए एक बोनस फैक्ट भी है। गाइज, एक यूट्यूब चैनल है जो काफ़ी नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियो हर 3 दिन में अपलोड कर रहा है, इसलिए आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप उसकी नॉलेज भरी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। और गाइज, इस यूट्यूब चैनल का नाम है क्रिएटिव क्राफ्ट, जो कि हमारा ही है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं एक नई वीडियो में आपसे। तब तक के लिए बाय।